Hello students, very good morning. All of you warmly welcome in this YouTube channel that has been planned to provide you online classes from ML Convent Group of Schools. Students, as we all know that we had finished our last chapter, that was Discovering Truth. The saga continues, and I hope you all of you must have got the notes also. So let us proceed to the next chapter in prose, that is The Landscape of the Soul by Nathalie Traveroy. Students, before we talk, Landscape of the Soul. Landscape is a painting of the soul. Okay, so we shall discuss about the title and other things later on. Before that, as per our custom, I would like to give a reverence to the author of the article. So we all know that the author is Nathalie Traveroy. She masters in history of art and archaeology, specialization in Japanese art and calligraphy. Accomplished translator, remains on art history. Okay, so Nathalie Traveroy, she was wife of the Belgian ambassador to India. She is an art historian. Recently, she and her friend Agnes Montanari translated William Dalrymple's masterpiece on Delhi, City of Jinns, in pictures. Nathalie Traveroy is an art historian who came into limelight because of her translated work, City of Jinns, a book by William Dalrymple. She is the wife of Belgian ambassador to India. She has traveled various cities of the world with her husband. She holds a master's degree in history of art and archaeology from University of Belgium. She is planning to write her next book on Old Delhi architecture like Jama Masjid and Chandni Chowk. In her own words, "As an art historian, I had read many books on Delhi written by authors like French naturalist Francis Bernier, Ibn Battuta and Khushwant Singh. But Agnes and I chose Dalrymple's work because we wanted to explore India from the contemporary foreigner's point of view. This was the statement given by Nathalie herself, who is among the most popular wives of envoys to India. You know, a sleek coffee table back of black and white pictures of Delhi, inspired by the City of Jinns by Nathalie and Agnes, has become an art collector's item. Nathalie is keen to continue her tryst with Old Delhi, especially the architecture of Jama Masjid and Chandni Chowk, which is a part of the city that has much to offer, particularly with its interface between the present and the past. Nathalie, who has done her master's in the history of art and archaeology with a specialization in Japanese art from the Catholic University of Leuven in Belgium,
is paint at the eroding heritage of Delhi. The problem is that Delhiites don't have a sense of belonging. It is her own observation regarding Delhiites that they don't have a sense of belonging. A majority of people staying in Delhi are migrants from pre-partition Punjab or from states like Bihar or southern India. A need to preserve the heritage is missing. Nathalie has been imbibing the cultures of the various cities she visits. When her husband was posted in China, she learned calligraphy from Wu Qilong, direct descendant of a 7th century royal calligrapher. She is an accomplished translator of catalogues and art books from Dutch into different European languages. So, this is some very important points to know that was supposed to know to all of us about the author. Now, introduction of the story. In this lesson, the writer has drawn a beautiful comparison between the European art and Chinese art. इस आर्टिकल में राइटर ने बड़े अच्छे ढंग से एक कंपैरिजन ड्रा करने का प्रयास किया है यूरोपियन आर्ट और चाइनीज आर्ट, ये आर्ट के इन दो जेनर्स के बीच। बोथ ऑफ दीज व्यू पॉइंट्स आर डिफरेंट। द यूरोपियन आर्टिस्ट फोकसेस ऑन रियलिज्म और द एक्चुअल लैंडस्केप। जो एक यूरोपियन आर्टिस्ट होता है वो रियलिज्म और एक्चुअल लैंडस्केप को फोकस करता है, वो हर चीज जैसा है उसको एज इट इज दिखाने का प्रयास करता है। ही ट्राइज टू पोर्ट्रे एनीथिंग as such without having any change. On the other hand, the Chinese artist focuses on the thought realm, jabki ek jo Chinese artist hota hai wo thought realm ko focus karta hai. Uski paintings realistic nahi hoti, उसकी पेंटिंग्स आर्टिस्टिक होती है, उसकी पेंटिंग कॉन्सेप्चुअल होती है, जबकि यूरोपियन की पेंटिंग्स फिगरेटिव होती है। यूरोपियन अपनी पेंटिंग में इल्यूजनिस्टिक लाइकनेस क्रिएट करने का प्रयास करता है, वो ये चाहता है कि लोगों को उसकी पेंटिंग देखने के बाद ऐसा प्रतीत हो कि मानो वो वही चीज या वो वही सीन देख रहा हो, जबकि चाइनीज आर्टिस्ट जो भी पेंटिंग बनाता है वो पेंटिंग कहीं रियल वर्ल्ड में एग्जिस्ट करती ही नहीं है, क्योंकि उसमें उसका कॉन्सेप्ट होता है। इन हिज पेंटिंग ही ट्राइज टू गिव हिज कॉन्सेप्ट। सो द पेंटिंग्स मेड बाय यूरोपियन आर्टिस्ट रिवील डेलिकेट रियलिज्म। जो यूरोपियन आर्टिस्ट की पेंटिंग होती है वो डेलिकेट रियलिज्म को दिखाने का। The painter wants the onlooker to see the painting through his eyes,
वो चाहता है कि जो भी उसकी पेंटिंग को देख रहा है वो पेंटर की निगाहों से देखे। He wants the onlookers to borrow his eyes. वो चाहता है कि onlookers उसकी आंखों को borrow करें। But the Chinese art is completely or totally different with that of the European art. You can enter a Chinese painting or landscape from any point. आप चाइनीज पेंटिंग या चाइनीज आर्ट के किसी भी चीज से आप जहां पर भी हैं चाइनीज पेंटिंग या चाइनीज लैंडस्केप में जिस भी पॉइंट से चाहें उस पॉइंट से आप एंटर कर सकते हैं। मीन्स यू विल फाइंड अ कॉन्सेप्ट एट एनी पॉइंट ऑफ द पेंटिंग। पेंटिंग का कोई भी आप पॉइंट ले लीजिए उसमें हर चीज किसी न किसी कॉन्सेप्ट को Each and everything, ब्रश का हर एक पहलू, अगर कोई ब्रश का हल्का सा जो है एक ब्रश चलाया गया है एक बार तो वो ब्रश क्यों चलाया गया है इसके पीछे एक कॉन्सेप्ट। सो यू कैन इंटर अ चाइनीज पेंटिंग और लैंडस्केप फ्रॉम एनी पॉइंट, यू हैव फुल फ्रीडम। मैटर ऑफ फैक्ट अ चाइनीज पेंटिंग इज नॉट अ रियल वन। मैटर ऑफ फैक्ट है वो ये है कि चाइनीज पेंटिंग रियल पेंटिंग नहीं होती। इट अलाउज एक्टिव पार्टिसिपेशन ऑफ द व्यूअर्स बिकॉज दिस लैंडस्केप इज स्पिरिचुअल। यस, चाइनीज पेंटिंग रियल नहीं होती, स्पिरिचुअल होती है। इसीलिए उसको समझने के लिए ऑनलुकर्स और व्यूअर्स का एक्टिव पार्टिसिपेशन होना मस्ट है। अगर वहां पे ऑनलुकर्स या व्यूअर्स का एक्टिव पार्टिसिपेशन नहीं होगा वो पेंटिंग समझ में नहीं आएगी, वो सिर्फ और सिर्फ अनायास लाइंस देंगे। जब तक दिमाग से उस पेंटिंग को समझने का प्रयास नहीं किया जाएगा वो पेंटिंग कतई समझ में नहीं आएगी। यहां पे हियर इन द चाइनीज आर्ट द आर्टिस्ट डज नॉट वॉन्ट टू बोरो योर आईज। ये आर्टिस्ट आपसे आपकी आंखें बोरो नहीं करना चाहता। ही वॉन्ट्स यू टू इंटर हिज माइंड, वो चाहता है कि आप उसके माइंड में एंटर कर जाओ, उसके माइंड को समझो। इफ यू टर्न्स टू बी एबल to read the mind of the painter, you will be able to understand the painting. A painting aapko samajh mein aa jayega agar aapne us artist ke mind ke working ko samajh liya to uski soul mein enter karna padega aapko, kyunki ye jo landscape ya jo painting hoti hai ye painting uske soul की पेंटिंग होती है। दैट इज वाई इट इज द लैंडस्केप ऑफ द सोल। यही कारण है कि स्टोरी का नाम लैंडस्केप ऑफ द सोल रखा गया। नो वंडर द राइटर कंक्लूड्स द लेसन विद द एग्जांपल ऑफ नेक चंद्स कंट्रीब्यूशन टू द आउटसाइडर आर्ट। आप सोच सकते हैं, आपको आपको वंडर हो सकता है कि आखिर राइटर इस लेसन को नेक चंद के आउटसाइडर आर्ट के एग्जाम्पल से कंक्लूड करना क्यों करता है। अभी आपने लैंडस्केप ऑफ सोल का जो ये डिस्क्रिप्शन देखा, जो मैंने चाइनीज आर्ट के बारे में बताया, अब आप बहुत ही क्लियरली समझ गए होंगे कि आखिर नेक चंद के आउटसाइडर आर्ट का के कंट्रीब्यूशन के एग्जाम्पल को क्यों लिया ऑथर ने। हिज क्रिएशन नेक चंद जी का जो रॉक गार्डन जो कि चंडीगढ़ इंडिया में है वो क्या है, बहुत ही फाइन एग्जाम्पल है लैंडस्केप सोल का, क्योंकि
वो रॉक गार्डन ऑथर के हार्ट को शो करता है, हार्ट ही नहीं सोल को भी एक्सप्रेस करता है। सो स्टूडेंट्स, आई थिंक बाय नाउ आई हैव गिवन अ स्लाइट आइडिया ऑफ द चैप्टर। For further and explained understanding, we are supposed to read the chapter. Please open your book on page number 34. Landscape of the Soul by Nathalie Trivoloy. There are some important points that you must, some important words that you should try to find out in the dictionary. They are anecdote, delicate realism, figurative paintings, illusionistic likeness, or conceptual space. Let's start the story. So, a wonderful old tale is told about the painter Udaoji, who lived in the 8th century. You know, a wonderful tale is told about the painter Udaoji. By name you can understand that the painter is a Chinese painter, so we are going to talk about the Chinese painting first of all. There is a story about the painter Udaoji who lived in the 8th century. 8th century में रहने वाले पेंटर उदाओजी के बारे में एक कहानी प्रचलन में है, एक कहानी बड़ी फेमस है। His last painting was a landscape commissioned by the Tang Emperor Xuanzong to decorate a palace. The last painting of the painter Udaoji was a landscape. Udaoji ki jo last painting thi wo ek landscape thi, and that was made or that was painted on the commission of the Tang Emperor Xuanzong, जो कि Tang Emperor Xuanzong के आदेश पे बनाई गई थी, and the purpose of that painting was to decorate a palace hall. उस painting को बनवाने का एक जो purpose था वो था पैलेस के वॉल को डेकोरेट करना। द मास्टर हैड हिडन हिज वर्क बिहाइंड अ स्क्रीन। व्हेन द पेंटिंग वॉज कंप्लीटेड ही डिड नॉट रिवील इट फॉर एवरीवन टू वॉच। नो, ही हैड हिडन हिज वर्क बिहाइंड अ स्क्रीन। पेंटिंग बनने के बाद उसने सबको दिखाया नहीं, बल्कि उसने अपनी पेंटिंग को एक स्क्रीन के पीछे छिपा दिया, छिपा के रखा। क्यों? बिकॉज ही वॉन्टेड, वो चाहता था वनली एम्परर वुड सी इट फर्स्ट। वो चाहता था कि इस पेंटिंग को सबसे पहले एम्परर ही देखे। For long while the emperor admired the wonderful scene, discovering forests, high mountains, waterfalls, clouds floating in an immense sky, men on hilly paths, birds in flight, mint. When the painting was shown to the king, king did not try to understand the painting by employing his mind.
He employed his eyes only. He remained admiring the scenic beauty of the painting. शुरुआत में पेंटर ने अपने सोल या अपने माइंड को किस तरह से इंप्लाई किया है वहां तक किंग नहीं पहुंचा. इन प्लेस ऑफ दैट ही रिमेन एडमायरिंग द सीनिक ब्यूटी. वो सीनिक ब्यूटी जैसे कि वंडरफुल सीन्स, फॉरेस्ट, माउंटेन्स, वॉटरफॉल्स या फिर फ्लोटिंग क्लाउड्स स्काई में, इमेज स्काई में, हिली पाथ्स पे मैन है, उन हिली पाथ्स पे मैन को, या फिर बर्ड्स उड़ रही हैं, उस चीज को वो एडमायर करता रहा. ही रिमेन्ड एडमायरिंग द सीनिक ब्यूटी इन दिस थिंग द पेंट. बट द पेंटर डिड नॉट वॉन्ट हिज आईज, ही वॉन्टेड हिज माइंड. He wanted to attract his soul. So the painter said, "Look, sir, in this cave at the foot of the mountain." Painter ne kaha, "Sir, idhar dekhiye, is cave mein, jo ki mountain ke foot pe hai." यो जहां से माउंटेन शुरू हो रहा है, माउंटेन जहां से होता है उसकी बिगनिंग पे, माउंटेन माउंटेन की फुट पे ये जो केव है, जस्ट ट्राई टू सी दिस, डू यू नो. उसने किंग से कहा, सर, देयर टेल्स अ स्पिरिट. यहां पे एक स्पिरिट रहती है. After that, the painter clapped his hands. Painter ने अपने hands को clap किया. And as soon as he clapped, the entrance to the cave opened. जो cave का entrance था, cave की opening थी, वो खुल गई. अंदर opening खुलने के बाद जो केप के अंदर था, दैट वॉज स्प्लेंडेड, शानदार था, बियॉन्ड एनीथिंग वर्ड्स कैन कन्वे. वो जो था वो वर्ड्स के द्वारा कन्वे करने की बियॉन्ड है. जो स्प्लेंडर उस केप के अंदर था, उस स्प्लेंडर को वर्ड्स में एक्सप्रेस नहीं कर सकते. पेंटर ने कहा, प्लीज लेट मी शो योर वे मजेस्टी टू द वे. इसने एम्परर जुआंगजोंग से कहा कि हम आपको रास्ता दिखाते इधर से. आई विल शो योर मजेस्टी, आई विल शो यू द वे. और वो उसको गाइड करने का प्रयास कर. The painter entered the cave. वो जो पेंटर था वो केव में एंटर कर गया. But as soon as he entered the cave, the entrance closed behind him. जैसे ही वो उस केव में एंटर किया, वो केव की ओपनिंग बंद हो गई. And before the astonished emperor could move or utter a word, और इसके पहले कि वो astonished emperor कुछ बोल पाता, कुछ समझ पाता, कुछ कर पाता, the painting had vanished from the wall. जो painting थी वो उस wall से vanish हो गई. Not a trace of Wu Daoji brush was left. Wu Daoji ke brush ka ek trace bhi wahan nahi bacha. Even a trace of Wu Daoji's brush was not left on the wall. What happened to the artist? Artist ko kya hua?
भैया, द आर्टिस्ट वॉज नेवर सीन अगेन इट्स वर्ल्ड। वो आर्टिस्ट वो दाऊजी उस इस दुनिया से गायब हो गया। वो दाऊजी फिर दोबारा कभी दिखाई नहीं पड़ा। सच स्टोरीज प्लेड एन इंपॉर्टेंट पार्ट इन चाइनाज क्लासिकल एडुकेशन। ऐसी स्टोरीज चाइना के क्लासिकल एडुकेशन में इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करती है। द बुक्स ऑफ कन्फ्यूशियस एंड जुआंगजी आर फुल ऑफ देम। कन्फ्यूशियस और जुआंगजी की किताबें जो हैं, उनमें तो ऐसी स्टोरी भरी हुई हैं। दे हेल्प द मास्टर टू गाइड हिज डिसिपल इन द राइट डायरेक्शन। उसने मालिक को, मास्टर को, जो टीचर होता है, टीचर को अपने स्टूडेंट को सही डायरेक्शन देने में बहुत ही अच्छे से गाइड करती है ये क्लासिकल स्टोरीज। बियॉन्ड द एनेक्डोट, ये जो एनेक्डोट है, इसके बियॉन्ड, इसके अलावा देर आर डीपली रिवीलिंग ऑफ द स्पिरिट इन विच आर्ट वॉज कंसिडर्ड। तो एनेक्डोट की बात हो गई, एनेक्डोट कहानियों की बात हो गई। भाई ये केवल कहानी नहीं है। बियॉन्ड द फैक्ट ऑफ एनेक्डोट दे आर डीपली रिवीलिंग ऑफ द स्पिरिट इन विच आर्ट वॉज कंसिडर्ड। ये कहानियां आर्ट किस तरीके से समझा जाए, आर्ट की स्पिरिट को रिवील करती है। आर्ट केवल आंख को देखने में अच्छा लगे इसलिए नहीं मनाया जाता, बल्कि आर्ट समझने के लिए होता है। आर्ट की स्पिरिट उसको समझने के लिए होती है। कंट्रास्ट दिस स्टोरी और अनदर फेमस वन अबाउट अ पेंटर हु वुड नॉट ड्रा द आईज ऑफ अ ड्रैगन ही हैड पेंटेड। इस कहानी के कंट्रास्ट में एक कहानी और है। देयर इज वन मोर स्टोरी दैट इज इन कंट्रास्ट टू दिस वन। देयर वॉज अनदर फेमस पेंटर हु वुड नॉट ड्रा द आई ऑफ अ ड्रैगन। उसने एक ड्रैगन को पेंट किया था, लेकिन उस ड्रैगन की आंखें नहीं बना पाया। क्यों? फॉर फियर इट वुड फ्लाई आउट द पेंटिंग। क्योंकि उसको डर था कि अगर वो आंखें ड्रा कर देगा तो वो पेंटिंग वहां से उड़ जाएगी। विद एन ओल्ड स्टोरी फ्रॉम माई नेटिव फ्लैंडर्स दैट आई हैव दैट आई फाइंड मोस्ट रिप्रेजेंटेटिव ऑफ वेस्टर्न पेंटिंग्स। ये जो है एक और जो है विद एन ओल्ड स्टोरी एक और पुरानी कहानी के साथ फ्रॉम माई नेटिव फ्लैंडर्स जो ऑथर है नेथली ट्रेवर, उसकी जो नेटिव है फ्लैंडर्स, उनके द्वारा दैट आई फाइंड मोस्ट रिप्रेजेंटेटिव ऑफ वेस्टर्न पेंटिंग्स, जो कि मैं ज्यादातर जितनी भी वेस्टर्न पेंटिंग्स हैं उनकी रिप्रेजेंटेटिव क्वालिटीज में ये बात मिलती है। ये जो पेंटर की बात है इसमें इल्यूजनिस्टिक लाइकनेस की बात हो रही है कि एक इल्यूजन पैदा हो जाएगा कि ये ड्रैगन ही तो नहीं है, ड्रैगन ही वो बन जाएगा। सो वी शैल कंटिन्यू दिस इन द नेक्स्ट क्लास। आई देन थैंक यू, हैव अ नाइस डे।